पहले ये वीडियो देखो, फिर इसके बाद फनी कमेंट्स के मजे लेंगे। लेट्स गो। अगर आप ट्रक से बाहर निकलकर आगे की ओर कूद जाएंगे तो ट्रक की स्पीड आपके स्पीड में ऐड हो जाएगी और आप बहुत बुरी तरह से गिर जाएंगे। इससे अच्छा होगा कि आप पीछे की ओर कूदिए ताकि स्पीड माइनस होकर आपको स्लो कर दे और आप बच जाएं। बाई ट्रेन से कैसे कूदे? मैं नहीं बताऊंगा। पर कूदे ही क्यों? आई डोंट। भाई मैं तो मर गया, अब क्या करूं? झूठ बोल रहा है।